आपके भी कंप्यूटर में काम नहीं कर रहा है साउंड या स्पीकर, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है आपको। जब आप वीडियो चालू कर देते हैं तो आप देखते हैं वहां पे कि कहाँ वहां पे कोई भी वीडियो में आवाज नहीं आती है, बिल्कुल भी वीडियो म्यूट हो चुका होता है। तो यार करना क्या होता है, सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करते हैं, किसी भी कस्टमर के या किसी भी दुकानदार के पास जाते हैं तो वो यार हमसे अच्छे खासे पैसे हायर कर लेता है एंड गाइस उससे हमारी जेब का बहुत सारा खर्चा हो जाता है। तो हमें करना क्या चाहिए, क्योंकि हम इतना तो जानते नहीं है कि हमारे अगर सिस्टम में स्पीकर या साउंड काम नहीं कर रहा है तो हमें क्या करना चाहिए। होता क्या है, कभी कभार हम जब साउंड प्ले करना चाहते हैं तो साउंड भी प्ले नहीं होता है एंड गाइस हमारे कंप्यूटर में लैपटॉप में साउंड होते हैं वो भी नहीं चलते हैं। तो यार क्या करना चाहिए इस कंडीशन में। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि हम खुद से ही साउंड या स्पीकर की प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। दोस्तों मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं टेक्निकल सन का। वीडियो स्किप बिल्कुल ही ना करना है, क्योंकि वरना एक एक से जो मैं 3 से या 4 जो पॉइंट है वो क्लियर कर दूंगा, इससे आपकी जो साउंड या स्पीकर की जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। तो यार वीडियो इसको बिल्कुल ही ना करना। एंड यार वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज नीचे जो बेल आइकन दिख रहा है ना उसको भी दबा देना है, उसके बगल में जो रेड आइकन दिख रहा है उसको भी दबा देना है, इससे हम हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी। तो चलिए तो सबसे पहले करना है क्या है आपको, जब आपने लैपटॉप या कंप्यूटर ऑन किया एंड आप वहां पे देखते हैं वहां पे स्पीकर काम नहीं कर रहा, तो इस कंडीशन में क्या करना है। तो सबसे पहले आपको आपके साउंड का ड्राइवर चेक करना चाहिए। होता है क्या है, कभी कभार हमारे साउंड का ड्राइवर मिस हो जाता है एंड जब ड्राइवर मिस यूज हो जाता है तो वहां पे साउंड काम बिल्कुल भी नहीं करेगा। एंड दुकानदार के पास आप जाते हैं तो वो यही करता है, ड्राइवर को इंस्टॉल कर देता है। ड्राइवर को इंस्टॉल करने का आपके साउंड आने लगता है। तो ड्राइवर को किस तरह से इंस्टॉल करना, सिंपली आप ड्राइवर पैक में जाए, आप इंटरनेट से कोई भी साउंड का एक ड्राइवर डाउनलोड कर सकते हैं जो आपका कंप्यूटर लैपटॉप का मॉडल है उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। रियल टेक हाई डेफिनेशन ऑडियो ड्राइवर आता है, वो मोस्टली ज्यादा यूज हर जगह आ जाता है। तो 2-3 MB का होता है, आप इंटरनेट से डाउनलोड करके सिंपली उसको रन करवा सकते हैं। कुछ नहीं है, आप जैसे ही रन करवाएंगे आपका जो साउंड है वो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा एंड चलने लगेगा। इस कभी कभार इसके बाद भी नहीं आता है हमारे कंप्यूटर में या लैपटॉप में, स्पीकर फिर भी नहीं काम कर रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए। कभी कभार क्या होता है, हमसे ही कभी कभार मिस यूज हो जाता है, म्यूट हो जाते हैं हमसे जो स्पीकर है एंड जो वॉल्यूम है वो म्यूट हो जाता है। एंड जब वॉल्यूम म्यूट हो जाएगा तो कोई भी आवाज या कोई भी साउंड काम नहीं करेगा। हमें लगता है यार हमारे कंप्यूटर या लैपटॉप में कोई प्रॉब्लम आ चुकी है। तो आप उसको चेक करिए कि आपका जो वॉल्यूम लेवल है वो कहीं म्यूट तो नहीं हो रखता। वैसे तो एक म्यूट की आती है एंड गैस म्यूट की आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में नहीं है तो आप सिंपली सेटिंग से जाके चेक कर सकते हैं, या सर्च बॉक्स में म्यूट लिख के आप सिंपली वहां से भी कर सकते हैं। एंड गैस इसके बाद में अगर फिर भी नहीं आ रहा तो एक काम करिए, आप वहां पे एक हेडफोन लगाइए। जो हेडफोन लगाते हैं आप कानों में, उसको हेडफोन को कानों में लगाना है एंड गैस फिर एक गाना प्ले करना है, कोई सा भी प्ले कर सकते हैं। इसके बाद आपको चेक करना है हेडफोन में वॉल्यूम आ रहा है, तो आप उसके बाद में अगर हेडफोन में भी वॉल्यूम नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना चाहिए आगे। क्योंकि अगर इतनी चीजें करने के बाद, वैसे तो इतनी चीजें अगर आप कर लेंगे तो आपका वॉल्यूम जो है प्ले हो जाएगा एंड जो सॉन्ग जो वो प्ले हो जाएगा एंड वॉल्यूम आपका वापस आ जाएगा। अगर इसके बाद भी नहीं आ रहा है तो क्या करना चाहिए आपको, तो वैसे करना चाहिए, अगर आपका लैपटॉप है तो कोई बात नहीं है। अगर आपका कंप्यूटर में ये चीज आप काम कर रहे हैं तो वैसे कंप्यूटर में क्या करना होता है, आपको कंप्यूटर में जो फ्रंट पैनल हम लोग चेक करते हैं ना, स्पीकर या वॉल्यूम पे कोई भी लगाते हैं, इंटरनल ऑडियो स्पीकर लगाते हैं तो हम फ्रंट पैनल में ही लगाते हैं। तो वैसे फ्रंट पैनल में ना लगा के जो बैक पैनल होता है कंप्यूटर का पीछे की साइड में, आप वहां पे एक ऑडियो की जो पिन होती है वो लगा सकते हैं, या हेडफोन में आप पीछे भी लगा सकते हैं। कभी कभार क्या होता है फ्रंट पैनल में काम नहीं करता है, बैक पैनल से काम होने लगता है। तो या आप ये भी ट्राई कर सकते हैं, देख सकते हैं, क्योंकि ये फिजिकली जो चीजें बता रहा हूँ ये आप कोई भी कर सकता है। कोई भी बंदा जिसके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है उसको ये जानकारी होना चाहिए ही चाहिए, क्योंकि हर बार में हम पैसे नहीं दे सकते इतने ज्यादा, क्योंकि कस्टमर या दुकानदार के पास जाते हैं वो अच्छे खासे पैसे बना देता है चीजों के। एंड गाइस फिर भी नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, कंप्यूटर में आप उसको खोलेंगे कंप्यूटर को एंड खोलने के बाद में आपका जो यहाँ पे आप यूएसबी पोर्ट कनेक्ट करते हैं वहां से हेडफोन लगाते हैं, उसी के बगल में एक जंपर होता है, 3 पिनों का जंपर होगा। जंपर जो 3 पिन होती है उसके ऊपर एक जंपर लगा होता है। आप देखिए जंपर है या नहीं है, क्योंकि अगर जंपर वहां पे नहीं है तो आपका साउंड काम नहीं करेगा। उस पर एक जंपर लगाइए
एंड सिंपली इन दोनों पिनों को टच करिए। आपको नहीं पता है कि साउंड की जो जंपर है वो कहाँ पे होते हैं कंप्यूटर में, आप मेरे को नीचे कमेंट करिए, मैं उसका एक स्पेशली वीडियो बना दूंगा। मैं इस टेंशन लेने की कोई बात नहीं, मैं आपको सिंपली पूरी तरह से बता दूंगा किस तरह से जंपर को रिसेट करते हैं, किस तरह का जंपर को टच करना है, किस तरह से लगाना है। तो आप सिंपली मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको। और गाइस अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज लाइक कर दो, नीचे जो रेड कलर का आइकन दिख रहा है उसको सब्सक्राइब कर दो, बगल में जो घंटा लग रहा है उसको भी आप दबा के मेरे चैनल की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी आपको। एंड गाइस बढ़ते हैं फाइनल स्टेप की तरफ। फाइनल स्टेप होता है, अगर आपको कंप्यूटर में थोड़ा सा नॉलेज है तो आपको पता होगा साउंड की जो आईसी होती है, साउंड की आईसी कभी कभार खराब हो सकती है। कुछ कंडीशन में 90% साउंड की आईसी नहीं जाती है। फिजिकली जो हमारी प्रॉब्लम आती है, फिजिकली प्रॉब्लम आती है, साउंड की आईसी तक बात नहीं पहुंची। अगर फिर भी साउंड की आईसी तक कंडीशन तक हो चुका है तो आप क्या करना है, साउंड की आईसी को आप एक बार चेक कर सकते हैं। नॉर्मली जब साउंड की आईसी पे आप टच करेंगे नॉर्मल हीट होती है गाइस। अगर आप नॉर्मल से ओवर हीट हो रही तो इसका मतलब हमारे साउंड की आईसी खराब हो चुकी है। एंड अगर वो बिल्कुल भी हीट नहीं कर रही है तो इसका मतलब क्या है कि हमारी आईसी खराब हो चुकी है। हमारे लिए इस कंप्यूटर को रिपेयर करवाना फिर बनता ही है। इन चीजों को करने के बाद अगर आपका कंप्यूटर में कोई भी वैसा का वैसा ही, तो आप फिर कस्टमर या दुकानदार के पास जा सकते हैं, क्योंकि जो फिजिकल चीज चेकिंग थी आप कर चुके हैं। इसके बाद क्या रह जाता है, रिपेयरिंग का काम। और एंड गाइस आपको अगर रिपेयरिंग आती है तो आप खुद से भी कर सकते हैं। अगर रिपेयरिंग नहीं आती तो आप जाइए वहां पे बोलिए सर मैंने ये चीज कर चुका हूँ, या आप उनसे कुछ मत बोलिए, सीधे बोल देना मेरे का वॉल्यूम नहीं आ रहा है, आपको वो कर देगा। थोड़ा सा पैसे जो है आप उनसे रेट कर दीजिएगा किस तरह से करना है। तो यार वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।